गाड़ी कौन सा है? गाड़ी BS4 बोलेरो पिकअप। अच्छा, तो गाड़ी में प्रॉब्लम क्या हो रहा है? प्रॉब्लम हो रहा है जो ये मीटर में ब्लिंग हो रहा है कुछ, और टैंकी मोटर में करंट नहीं जा रहा है। अच्छा, और ऐसे तो सब ठीक ही है, वही स्टार्ट नहीं ले रहा है। अच्छा अच्छा, तो गाड़ी कब से ऐसे पड़ा हुआ है? गाड़ी लगभग 20-25 दिन होगा। मतलब गाड़ी 20-25 दिन से ऐसे खड़ा हुआ था? जी जी। अच्छा अच्छा, तो फिलहाल स्कैन करके देखते हैं क्या कोड आता है। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे 3 फॉल्ट कोड दिखा रहा है, और कस्टम मीटर पे यहाँ पे सब कुछ चमक रहा है। और हमारे यहाँ पे ECM ने स्कैन नहीं लिया। यहाँ पे फॉल्ट कोड ये आ रहा है, करंट पे सारे, नो ECM चैलेंज। तो क्रैंक करके देखते हैं एक बार क्या होता है। वैसे ECM ही यहाँ पे रीड नहीं हो रहा, तो सही भी नहीं लग रहा। क्रैंक नहीं कर रहा, चलिए बाहर जाकर देखते हैं फिर। क्या पहले क्रैंक कर रहा था क्या? पहले गाड़ी सेल्फ ले रहा था? हाँ, सेल्फ ले रहा था ना, अभी नहीं ले रहा है ना। तो स्टार्टर रिले को देखते हैं क्या। सेल्फ चेंज किया क्या तुम? सेल्फ को चेंज किया था क्या? में से कौन सा रिले होगा अभी? तो 5 पिन रिले है। ये देखिए, ये है स्टार्टर रिले। इसको हम चेंज करके देखते हैं हमारे ब्रांड न्यू रिले से सेल्फ लेता है या नहीं, उसके बाद चेक करते हैं। यार इसको छेदा नहीं मिल रहा है। ये डालो। इसको बाद में डालना। हाँ? इसको बाद में डालो, फिर देखते सेल्फ ले रखे। हाँ, टैंक करके देखो, न्यूट्रल में डाल के करना, रुक जाएगा देता है। नहीं ले रहे ना, तो लगता है कुछ और भी प्रॉब्लम है इसका। ले रहा था ना। ये रिले भी चेंज करके देखते हैं। सेल्फ में क्या बैटरी वैटरी हिला गिर गया क्या? बैटरी तो नहीं, उस वो तो चल रहा है, ये क्लस्टर मीटर पे तो आ रहा है ना। नहीं, ये सेल्फ का तार हो हिला होगा नहीं सर। फ्यूज है ना, फ्यूज क्या क्या फ्यूज है इधर। इधर देखते हैं क्या क्या फ्यूज है। सॉरी, उल्टा है। ब्रेक स्विच है, और ये क्लस्टर का है, ECU सप्लाई का है, और ये फ्यूल मीटरिंग यूनिट का है। अच्छा अच्छा अच्छा, सर थोड़ा सा पकड़ो तो इसको। ECU का सप्लाई नहीं जाने की वजह से यहाँ पे वोल्टेज भी नहीं आ रहा। नीचे में दिखा था। तो अभी हम लोग फ्यूज़ चेक करते हैं एक एक करके 1 बाय 1। तो यहाँ पे देखते हैं कितना वोल्टेज आ रहा है।
ये मीटरिंग यूनिट है। यहाँ पे दिखा ना फ्यूज पे। ये कितना है, क्लस्टर का है, ब्रेक स्विच का, ये सप्लाई। तो यहाँ पे नहीं आ रहा है, यहाँ पे भी नहीं आ रहा है। तो आ रहा है, यहाँ पे क्यों नहीं आ रहा है? तो ऐसा लग रहा है कि कहीं भी ये शॉर्ट हो चुका है। फिर भी अगर शॉर्ट होता तो फ्यूज तो ठीक ही है। और अभी आप देख सकते हैं ये क्लस्टर मीटर पे जो टेम्परेचर सेंसर है इसका रीडिंग ब्लिंक करना अभी बंद कर चुका है। और अब देखते हैं कि ये गाड़ी रीड होता है या नहीं। महिंद्रा फिर पिकअप पे, फिर ऑटोमेटिक स्कैन। तो आप देख सकते हैं कि इसका ECM काम करना चालू हो चुका है। सेल्फ मार के देखो, स्टार्ट होता है। गाड़ी भी स्टार्ट हो चुका है। तो फिर प्रॉब्लम क्या मिला हम लोगों को यहाँ पे? प्रॉब्लम तो एक रिले का, ये आपका टैंकी मोटर फ्यूल पंप रिले ECU का भी है, एक उड़ा हुआ था। और ये 30 एम्पियर का बैटरी का फ्यूज उड़ा हुआ था। ये एक मिलेगा आपको बैटरी के ऊपर, और ये आपको मिलेगा इंजन कंपार्टमेंट के अंदर, जो स्टार्टर रिले होता है उसके सामने लगा हुआ है। तो चलिए अभी टेस्ट ड्राइव करके देखते हैं कैसा जाता है। तो गाड़ी यहाँ पे दोबारा रुक चुका है और हम बीच रोड के यहाँ तो स्टार्ट करके देखो एक बार। हो जाएगा। चाबी ऑन रखना। फ्यूल मोटर काम कर रहा है, सब कुछ काम कर रहा है, लेकिन फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। का वो लगाया ना स्कैनर। फॉल्ट कोड, 2 फॉल्ट कोड। एक तो आ रहा है, एक और अभी रेलवे से सेंसर का। तो जाकर देखते हैं रेलवे का सेंसर। रेलवे से सेंसर का ये 3 वायर है। देख तो वायर यहाँ से निकल गया, छूट चुका है। इसको रिपेयर करके हम देखते हैं फिर। तो अभी ये रेलवे से सेंसर का तार निकल गया था,
मेरे लाने पे लूज़ कनेक्शन था, तो अभी हम वापस से जोड़ के इसको मार कर देख रहे हैं, स्टार्ट हो जाए तो गाड़ी अच्छा है। हाँ मारो। तो गाड़ी स्टार्ट हो चुका है।